इसलिए हमारे अमीर उम्मीदिन हमेशा कामयाब होगा अब तुम उसको गिराओगे फिर भी कामयाब हो जाएगा इमरान खान समझे कदम बड़ा उम तुम्हारे साथ उसमें बाजी भी है बाजी भी है समझिए भी है बाजी, बाजी फजल को क्यों वोट देगा समझे फजल राम को हम भी वोट नहीं देते हम मौलम फजल के सख्त खिलाफ है इसलिए मैं तो मुस्लिम लीग आदमी हूँ हमें जान से मिल गया कभी मुस्लिम लीग कभी पार्टी क्या आजकल मैं इमरान खान के साथ समझे आजकल हम लोग क्या हैं मैंने बहुत ज़ोर लगाया कि ख़त्म बुखारी पे इमरान ख़ान को बुलाऊं <laughs> ये बद वक्त छोड़ नहीं रहा ये हमारे इसात कटर जमीयत के लोग हैं मौलाना फजरमान के इसलिए मेरे इनसे नहीं लगता इनके साथ झगड़ा है नाजमी तालीमत वगैरह ये दूसरे मूल्यजहार ये सारी जमीयत के लोग हैं मौलाना फजरमान भाई मौलाना फजरमान ने हमें क्या दिया है? हम तो है इमरान ख़ान के बहुत मैंने इरादा किया कि हम देखें लो, यहाँ के लोग इस्तीफ़ाद करें जियारत करें हजरत की समझे भैया हम खत में बुखारी भी बुलाएं या ख़त में बिशकात के भी बुलाएं कभी बुलाएं आप लोग चाहें तो दौरे तफसीर के ख़त्म पे बुलाएं उसने मौलाना फजल मम को बुलाओ क्या करेंगे वो फजल उमान को समझे अमीरुल मोमिनीन हमारे इमरान खान समझे मुल्क का नाम हमारा रोशन कर दिया समझे मैं तो जिस दिन से आया बड़ी बहुत खुश हूं सुझे? बड़ी खुशी है सही है मौलाना अल्लाह के लिए मैं मजाक बहुत करता हूं और उसको कभी हकीकत पर महमूल नहीं करना ये साथी ऐसे सूफी बेवकूफ होते हैं एक ताल में आया मैं जमे फारूकी में मेरा भाईजान भी मुदरिस था बहुत अच्छे मदरस थे मैं भी मदरस बन गया तो हज़रत अकदस मौलाना मोहम्मद सादिक रमत एक, रम एक तालिबिल में आ गया ज़्यादा सूफ़ी बुजुर्ग बना हुआ लेकिन उसकी दाढ़ी नहीं आ रही थी मेरे पास आया कहते कि उस जी मेरी दाढ़ी नहीं आती क्या करूँ तो उस जमाने में लाइन पे प्लेट पे दाल मिलती थी तो मैंने उनसे कहा कि रात को दाल खाओ थोड़ा सा बचाओ और फिर गसल खान में जाकर के यहाँ से दाल लगाओ ये पूरा <laughs> मुझे हंसी नहीं है मेरे कहा ये दाल लगाओ और इसको पूरी रात फिर किसी कपड़े से बांध दो इसको, इसको कपड़े से बांध दो इस तरीके पर समझे और ये सुबह को सवेरे इनको धो डेढ़ दो महीने में आपकी दाढ़ी आएगी बहुत अच्छी दाढ़ी आएगी बस ये तरतीब से उस जालिम ने दाल थोड़ी सी बचाई ईशा के बाद लड़के सो गए वो जाकर के गसुल खान में चोरी चुपके से छोटा सा प्लेट ले गया लगाया कमरे में आ गया तो निकाब डाला हुआ साथी ने कहा यह क्या है ये है क्या हटाओ कहते नहीं कहते तो हटाओ है क्या कहते तुम्हारा क्या जाने आठ दस दिन मुसलसल इस तरह करता रहा एक दिन एक साथियों ने हिम्मत कर दी है क्या एक ने एक हाथ पकड़ा दूसरे ने दूसरा हाथ पकड़ा खींचा खींचा लाभ का वाला करे वो चादर खींची थी माशाला दाल चने की <laughs> वो इतना बदनाम हो गया इतना बदनाम हजरत को पता चल गया मौलाना सादिक रमोतुल्ल को मुझे कहा कि अल्लाह के नबी अल्ला के, के मेहमानों के साथ इस तरह मजाक करते मैंने कहा हज़रत कुछ तो अकल होनी चाहिए इस बेवकूफ़ को लीजिए मैंने तो मजाक किया कुछ तो इसको होना चाहिए था इतना बेवकूफ़ है कि यह गया तो हजरत को उसने जाकर के काम तो में तो मदरसे में रसवा हो गया जो भी मुझे डेढ़ हज़ार तालिम के तैयारी वो दाल वाला जा साहब इसलिए मैं मजाक करता हूँ समझ रही हूँ अल्लाह के लिए जरा ख्याल कर लेना समझे आप कहेंगे कि ये इमरान खान का आदमी है करोड़ों इमरान ख़ानों को फजल रमान के जूते पे कुर्बान करें समझे करोड़ों ज़रदारी कोई जोरी मुझे मनवा सकता है अपने हुकूमत में जेल में ठोस सकता है लेकिन यह नहीं हो सकता कि मेरे दिल से लमा की मोहब्बत निकाले समझे समझिए फजलरह कुछ भी हमें लानतें भी भेजें उसकी लानतें और उसके गुस्से भी हमारे लिए इनके प्यार प्यार से बेहतर है न जानी है न शराबी है न अल्लाह का भला करे कोई उसने चोरी की है मुल्क के खजाना अगर इनके पास कुछ होता अगर इनके पास मोहम्मद रसूलुल्लाह की कोई शिकायत होती तो इतनी पूरी मिल्लत कुफर मेरे नबी की ओय को आज तवातुर के साथ वाज़े करते इन्होंने बहुत कुछ अपने थैलियों में झांक करके देखा बहुत कुछ किया लेकिन मोहम्मद पे कुछ मिला नहीं उनको समझे मोहम्मद के वारिसों का भी नहीं कमजोरियां हैं कोताहियाँ जितने भी हैं समझ शेरी में घोड़ा जितना भी गया गुजरा हो टटू गधे से बेहतर है मौलाना मंजूर मेंगल के मजीद बयान सुनने के लिए वीडियो को लाइक कर लीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा